सुनहरा सूरज निकलता है। लीली खुशी से उछलती है और घास हवा में सरक रही है। वो अपने होठों को हवा की धड़कन पर हिलाती है और खुशी से हरकत करती है। लीली के पास जंगली फूल हिलने लगते हैं और माहौल में जादुई कैफियत आ जाती है। एक तितली लीली की नाक पर बैठती है और वो हंसती है। एक परिंदा खुशी से गाता है और रक़्स में शामिल होता है। खरगोश और गुलहरी लीली के साथ शामिल होकर खुशी से रक़्स करते हैं। पूरे मैदान में जानवरों की खुशी से भरी हुई फिजा होती है और सब मिलकर मजा करते हैं। जैसे ही सूरज गुरूब होता है, लीली और उसके दोस्त रक़्स खत्म करके पुरसुकून हो जाते हैं।